द डिसकंटेंटेड ट्री यानी कि असंतुष्ट पेड़। बिफोर यू रीड, आपको पढ़ने से पहले, आर यू ऑलवेज सेटिस्फाइड विथ व्हाट यू हैव, यानी कि जो आपके पास हमेशा रहता है, क्या आप उससे हमेशा संतुष्ट रहते हैं? और डू यू समटाइम फील डिसकंटेंटेड, और क्या आप कभी कभी असंतुष्ट महसूस करते हैं? एंड आस्क फॉर मोर, और ज़्यादा पाने की आप चाह रखते हैं? रीड टू नो दैट व्हाट हैपन टू ए ट्री दैट इज डिसकंटेंटेड, यानी कि पढ़िए और यह जानने की कोशिश करिए कि असंतुष्ट पेड़ के साथ क्या होता है। वंस अपॉन ए टाइम ए लिटिल ट्री स्टूड इन द मिड्स ऑफ ए फॉरेस्ट, यानी कि एक समय की बात है, एक नन्हा सा पेड़ जंगल के बीचों बीच स्थित रहता है, यानी कि स्थित था, यानी कि वो जंगल के बीचों बीच खड़ा था। इंस्टीड ऑफ प्लेन लीव्स, यानी कि समतल पत्तों के बदले, इट वॉज कवर्ड विथ फाइन शार्प नीडल लाइक लीफ, यानी कि समतल पत्तों के बदले में वो ढका था फाइन शार्प तेज नुकीली सुई वाली पत्तियों से। दे प्रिक्ड द फिंगर इफ एनीवन कम टू प्लक देम, जो कोई भी उसको तोड़ने आता था तो वो उसके उंगलियों में चुभ जाता था। वन डे द लिटिल ट्री सेड टू हिमसेल्फ इन ए कंप्लेनिंग वे, यानी कि एक दिन वो नन्हा सा पेड़ अपने आप को शिकायत करते हुए बोलता है, शिकायत के लहजे से बोलता है, ऑल ऑफ माई फ्रेंड हैव सच ब्यूटीफुल लिप्स बट आई हैव ओनली प्रिकली लिप्स, यानी कि मेरे सभी दोस्तों के पास सुंदर खूबसूरत पत्तियां हैं, लेकिन केवल मेरे पास ही नुकीली पत्तियां हैं। नो वन कम नियर मी, यानी कि कोई भी मेरे पास नहीं आता। ऑल इग्नोर मी एंड पास बाई, सभी लोग मुझे नज़रअंदाज कर देते हैं और मेरे पास से गुजरते हैं। इफ़ आई कुड हैव माई विश फुलफिल्ड आई वुड हैव लिप्स ऑफ प्योर गोल्ड, आकाश मेरी इच्छा अगर पूरी हो जाती तो मैं यह इच्छा करता कि मेरी सारी पत्तियाँ सोने की हो जाए। कौन बोलता है? तो वो नन्हा सा पेड़। When the night fall, the little tree fell asleep, यानी कि जब रात आती है और यह नन्हा सा पेड़ सो जाता है। On waking early in the morning, जब वो सुबह पहर सोकर उठता है, it was surprised to see itself clad in leaves of shining gold, यानी कि जब वो सोकर उठता है तो वो देखता है कि वो शाइनिंग यानी कि चमकीले सोने वाली पत्तियों से वो ढक गया है। What a splendid appearance it made, यानी कि ये उसके लिए ये काफ़ी शानदार अपीयरेंस, यानी कि उसके लिए काफ़ी शानदार अपीयरेंस लगता है। हाउ इट शोन इन द सन, यानी कि वो धूप में, वो बोलता है कि देखो यह धूप में कैसा चमक रहा है। द लिटिल ट्री सेड हैप्पीली, यानी कि अब छोटा सा पेड़ खुशीपूर्वक बोलता है, नाउ आई एम प्राउड ऑफ माई सेल्फ, अब मुझे अपने आप पर घमंड है। नो अदर ट्री इन द वुड्स हैज़ गोल्डन लिप्स, यानी कि जंगल में अब कोई भी पेड़ ऐसा नहीं है जैसा मेरे पास सुनहरी वाली पत्तियां हैं, यानी कि मैं जंगल का इकलौता ऐसा पेड़ हूँ जिसके पास सुनहरी पत्तियां हैं। आई एम द रिचेस्ट ट्री, मैं अब अमीर पेड़ बन गया हूँ, यानी कि मैं अब अमीर पेड़ हूँ। As the evening drew near, a man come walking through the woods, यानी कि जैसे ही शाम पास आती है तो एक आदमी जंगल की तरफ से टहलता हुआ आता है। He was carrying an empty sack on his shoulder, यानी कि उसके कंधे पर एक खाली थैला होता है, यानी कि वो खाली थैला लेकर जंगल की तरफ से आता है। He saw the tree with its brilliant glittering leaves, यानी कि वह देखता है कि पेड़ के पास काफ़ी शानदार तरीके से चमकने वाली पत्तियां हैं, यानी चमचमाती पत्तियों को वो देखता है। He started plucking them one by one and thrust them into his sack, यानी कि वह एक एक करके उन पत्तियों को तोड़ने लगता है और वो अपने थैले में उसको रख लेता है। He made the tree barren, यानी कि वो पेड़ को खाली कर देता है एंड क्विकली मूव्ड अवे, और तेज़ी से वहाँ से चला जाता है। द पुअर ट्री फेल्ट ग्रीफ एंड डिजेक्शन, और वो छोटा सा पेड़ काफ़ी दुख और व्यथा में वो पड़ जाता है। द गोल्डन लिप्स हैव ओनली बीन अ ट्रबल फॉर मी, यानी कि सुनहरी पत्तियाँ ही मेरी मुसीबत का कारण बनी।
हाउ आस्म आई शैल फील बिफोर द अदर ट्री, यानी कि मैं अब दूसरों पेड़ों के सामने काफ़ी शर्मिंदगी महसूस कर रहा हूँ। इफ़ आई कुड ओनली हैव अनदर विश, अगर मेरी कोई दूसरी इच्छा अगर पूरी हो जाती, आई वुड हैव लिप्स ऑफ प्योर ग्लास, तो मैं यह चाहता कि मेरी पत्तियाँ ग्लास यानी कि शीशे की हो जाए। द लिटिल ट्री स्लेप्ट अगेन एंड अगेन इट वोक अप टू अनदर सरप्राइज, यानी कि छोटा सा पेड़ वह दोबारा सोता है और जब वो सोकर उठता है तो उसके लिए एक दूसरा आश्चर्य उसके सामने क्या होता है, प्रकट होता है। ऑल द ब्रांचेस वेयर कवर्ड विथ लवली ग्लास लीव्स, यानी कि उसकी सभी डालियाँ और पत्तियाँ शीशे की, प्यारी शीशे की बन गई है। हाउ दे डांस इन द सनविन, यानी कि वो बोलता है कि देखो सूर्य के प्रकाश में वो कैसी चमचमाकर नाच रही है। सेड द लिटिल ट्री, यानी कि अब वो छोटा सा पेड़ बोलता है, नाउ आई एम हैप्पी, अब मैं खुश हूँ। नो ट्री इन द वुड शाइन एज आई डू, यानी कि मैं अब ऐसा चमक रहा हूँ जैसे जंगल में कोई भी पेड़ नहीं चमक रहा है। बट सून देयर कम ए ग्रेट स्टॉर्म विथ ए माइटी विंड, अब जल्द ही उस जंगल में तूफान आता है, यानी शक्तिशाली तूफान आता है हवा के साथ। इट कैम रशिंग थ्रू द वुड्स एंड व्हेन इट हैज़ पास्ड अवे दे ले द ग्लास लिप सैटर्न एंड ब्रोकन ऑफ द ग्लास, यानी कि वह जंगल में रस यानी कि जंगल की तरफ झकझोरते हुए वो तूफान उसके पास से आता है और उस ग्लास वाले लीफ को ज़मीन पर तोड़कर बिखेर देता है। देन द लिटिल ट्री सेड सोरोफुली, यानी कि अब छोटा सा पेड़ दुखी पूर्वक बोलता है, हाउ माई ब्यूटीफुल ग्लास लिप्स लाई इन द डस्ट, यानी कि देखो कि मेरे कैसे जो ब्यूटीफुल यानी कि सुनहरे जो पत्तियां है वो ज़मीन में डस्ट में यानी कि धूल में मिल गई है। द अदर ट्री विथ देयर, यानी कि अब दूसरे पेड़ के विषय में वो बोल रहा है कि ग्रीन लीव स्टैंड अनहार्म्ड, यानी कि उसके जो पास जो हरी पत्तियां है वो उसको वे नुकसान नहीं पहुंचाया है। कौन? द तूफान। इफ़ आई कुड स्टिल विश, अगर मेरी इच्छा अभी भी पूरी हो सकती, आई वुड हैव ओनली ग्रीन लीव्स, तो यह मैं चाहता कि मेरी पत्तियाँ हरी लीव्स यानी कि मेरी जो सारी पत्तियाँ वो हरी हो जाए। अगेन द ट्री स्लेप्ट एंड इन द मॉर्निंग इट वॉज क्लॉटेड इन ग्रीन, यानी कि दोबारा वह पेड़ सोता है और सुबह में जब वो सोकर उठता है तो वह देखता है कि वो हरे रंग के पत्तों से वो पूरा ढका पड़ा है। The little tree laughed aloud and said, "Now I have leaves like other and have no cause of shame." यानी कि वो जोर से हंसता है और बोलता है कि जैसे दूसरों पेड़ के पास पत्तियां हैं, अब मेरे पास भी ठीक वैसे ही पत्तियां हैं। Have no cause of shame, अब मुझे शर्मिंदगी होने का कोई भी कारण अब नहीं है। Before she completed her word, यानी कि जैसे ही उसके वर्ड यानी कि उसके शब्द पूरा करने से पहले ही देयर कम एन ओल्ड गोड, यानी कि वहाँ पर एक बूढ़ी बकरी आती है। लुकिंग फॉर फूड फॉर हर यंग वन, यानी कि वो अपने बच्चों के भोजन के तलाश में वहाँ पर आती है। सी सॉ द लिटिल ट्री विथ सॉफ्ट न्यू ग्रीन लीव्स एंड विथ इन ए मिनट स्ट्रिप्ड इट ऑफ ऑल इट्स लीफ, यानी कि वह बूढ़ी जो बकरी है वो हरे मुलायम पत्तों को देखकर कुछ ही मिनटों में वो सारा उसको स्ट्रिप यानी सुरख लेती है या खा जाती है। वंस मोर द पुअर लिटिल ट्री स्टूड सैड एंड अनहैप्पी, यानी कि एक बार फिर से वो पेड़ गरीब खड़ा हो जाता है और वह दुखी और काफ़ी उदास है। विथ इट्स नेकेड ब्रांचेस, यानी कि अपनी खाली डालियों को देखकर। इट सेड, यानी कि वो अपने आप से फिर बोलता है, आई विल विश फॉर नो मोर लीव्स, यानी कि अब मेरी चाहत कोई भी पत्तियों के लिए नहीं बची है। नाइदर ग्रीन नॉर येलो और नॉट रेड, यानी कि ना तो मुझे हरी पत्तियाँ चाहिए, ना ही पीली पत्तियाँ चाहिए और ना ही लाल पत्तियाँ चाहिए। इफ़ आई कुड हैव माई नीडल लाइक लिप्स बैक,
आई वुड नेवर कंप्लेन, अगर मेरी नुकीली पत्तियाँ वापस आ जाए तो मैं कभी भी शिकायत नहीं करूँगा। सोरोफुली द लिटिल ट्री वेंट टू स्लीप एंड सोरोफुली इट अवेक, यानी कि दुखी मन से वह पेड़ सोने के लिए जाता है और दुखी मन से वह उठता है। देन इट सॉ इटसेल्फ इन द ब्राइट शाइनिंग सनशाइन एंड लाफ्ट, यानी कि वह अपने आप को सूरज की चमक में देखता है, वह जोर जोर से हंसने लगता है। एंड ऑल द ट्री लैफ्ट विथ इट, और इसके साथ ही सभी पेड़ हंसने लगते हैं। फॉर इन वन नाइट इट हैड गोट बैक ऑल इट्स नीडी लाइक लिप्स, यानी कि एक ही रात में उसकी जो सारी सुईनुमा जो पत्तियां हैं वो उसे वापस मिल चुकी है। नाउ एट लास्ट, यानी कि अंत में इट वॉज हैप्पी एंड कंटेंटेड, यानी कि लास्ट में वो खुश और संतुष्ट हो जाता है। इट नो लॉन्गर आस्क्ड फुलिश विशेष, अब वह दोबारा कोई मूर्खतापूर्ण वह चाह विश यानी कि चाह और इच्छा वह दोबारा नहीं रखता है। तो आशा करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी वर्ड मीनिंग या क्वेश्चन आंसर चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।